हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरे सारे दोस्त बहुत अच्छे होंगे। विंटर्स स्टार्ट हो गए हैं और ऐसे में जुकाम खांसी होना नॉर्मल सी बात है। तो हमें पहले से प्रिपेयर रहना चाहिए कि हमें क्या खाना है, क्या कौन सी होम रेमेडीज़ यूज़ करनी है अगर हमें घर में ये परेशानी हो जाती है, तो ताकि हमें डॉक्टर के पास जाना ना पड़े। तो स्टार्टिंग करते हैं। मैं कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में बताऊंगी अगर आपको कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम से बचना है तो, और आप इनका लाभ उठा सकते हैं। तो स्टार्टिंग करते सबसे पहले तो ये हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड क्यों होता है, क्योंकि कफ एंड कोल्ड एक नॉर्मल सी प्रॉब्लम है और बहुत जल्दी कुछ जिन लोगों का जो इम्यूनम सिस्टम है, यानी जो उनका पाचन तंत्र है, जो जो शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो वीक है, जिसकी वजह से वो लोग जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं और जल्दी जल्दी उन्हें कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम हो जाती है। ये तो हो गई प्रॉब्लम की बात। अब हम बात करते हैं कुछ होम रेमेडीज़ की। सबसे पहली होम रेमेडीज़ है कि आप ढेर सारा पानी पिएं, गुनगुना पानी पिएं। गुनगुना पानी आपके कफ को ठीक करेगा, आपके जो जुखाम खांसी की प्रॉब्लम है उसको ख़त्म करेगा। दूसरी होम रेमेडीज़ है गुनगुने पानी के अंदर नमक डाल के गरारे करें। खांसते हुए जो आपके गले में पेन होता है, जो आपके गले में दर्द होता है, उससे बहुत जल्दी निजात मिलेगी। नमक का पानी अगर आप पीते हैं, नमक के पानी से गरारे करते हैं, तो वो पानी आपको अंदर से ठीक रखेगा और आपके गले के अंदर जो इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हुई है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। उसके साथ साथ जब सर्दी जुकाम होते हैं तो हमारे जो माउथ है, जो मुंह है, उसका टेस्ट भी बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। आपको कुछ खाने का दिल नहीं करता, कुछ अच्छा नहीं लगता। तो ऐसे में जब आप नमक के गरारे करते हैं तो आपका जो मुंह है उसका टेस्ट भी ठीक हो जाता है, अगर आप एक ग्लास गुनगुने पानी में नमक डाल के उसके गरारे करते हैं तो। तीसरी होम रेमेडीज़ है कि आप गर्म सूप पिए, चाहे वो सब्जियों का हो चाहे वो चिकन हो। जो लोग नॉन वेजिटेरियन है वो चिकन का सूप पी सकते हैं, लेकिन जो लोग वेजिटेरियन है वो सब्जियों को उबाल के उसका सूप बना लें और उसे पिएं। अगर हो सके तो आप उन सब्जियों को भी खा सकते हैं, क्योंकि सब्जियों के अंदर ढेर सारे विटामिन और फाइबर्स होते हैं, वो आपको मिलेंगे, जिसकी वजह से आपके शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता की बढ़ोतरी होगी और आप बीमारियों से देर तक बचे रहेंगे। चौथी इसकी होम रेमेडीज़ है कि आप हर्बल टी पी सकते हैं। या तो आप अदरक के टुकड़े उबाल लें, नॉर्मल उसको पी सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप अदरक, काली इलायची और लौंग, अजवाइन, ये सब डाल के एक हर्बल टी बना लें और उसका एक काढ़ा टाइप बना के पी सकते हैं। अगर हो सके तो उसमें दूध ऐड कर लें, नहीं है तो आप ऐसे ही उसको पी सकते हैं। वो चाय आपके गले को तो आराम देगी, आपकी खांसी से तो आराम देगी, साथ के साथ आपकी नाक को पीते हुए उससे स्टीम मिलेगी। जब आप उसको पी रहे होंगे तो आपको स्टीम मिलेगी, जिसकी वजह से जो नाक आपकी बंद है वो खुलेगी और आप पहले से बहुत बेहतर फील करेंगे खुद को। उसके साथ साथ आप स्टीम ले सकते हैं। गर्म पानी करें, चारों तरफ से कवर करके उस पर विक्स भी ऐड कर सकते हैं, जिसकी वजह से जिन लोगों की नाक बहुत ज़्यादा बंद रहती है, उनको सांस लेने में दिक्कत रहती है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, तो वो लोग स्टीम ले सकते हैं और अपनी जो नाक बंद की प्रॉब्लम है उससे छुटकारा उन्हें बहुत जल्दी मिल जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों अच्छा खाइए, घर का खाइएगा, बाहर का खाना सब बंद कर दीजिए, क्योंकि बाहर के खाने में इस समय बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन फैलता है, वायरस फैलता है, जिसकी वजह से आप बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं। खूब सारा पानी पीजिएगा जो आपको अंदर से तरोताज़ा रखेगा, उसके साथ साथ बीमारियों से आपको बचाएगा। फल खाइए, सब्जियां खाइए, फाइबर्स खाइए। फाइबर्स में आप ओट्स खा सकते हैं, क्योंकि जितना आप फाइबर्स खाएंगे वो आपके पेट के लिए बहुत अच्छा है। वैसे ही सब्जियों के अंदर विटामिन्स होते हैं, फल के अंदर विटामिन्स होते हैं, वो आपको बीमारियों से लड़ने की ताकत देते हैं। उसके साथ साथ एक चम्मच हनी आप रोज़ खा सकते हैं। हनी के अंदर एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपको रोगों से लड़ने से बचाती हैं। तो वैसे ही दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी सारी होम रेमेडीज़ यूज़ कीजिएगा और कफ एंड कोल्ड से दूर रहिएगा। आशा करूँगी कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए, तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिएगा। बाय बाय।